ज़्यादातर बच्चे जिन्हें रेगुलर बेसिस पे स्नोरिंग की प्रॉब्लम रहती है, उन्हें कोई भी अंडरलाइंग सीरियस प्रॉब्लम नहीं होती है। 10% बच्चे जिन्हें रेगुलर स्नोरिंग रहती है, उन्हें सोते वक्त ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो सकती है, जिसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या ओएसए भी कहा जाता है। तो वो क्या एडिशनल सिम्टम्स हैं जिससे हमें ये समझ में आ सकता है कि हमारे बच्चे को ओएसए की प्रॉब्लम हो सकती है। जिन बच्चों को रात को सोते वक्त गास्पिंग होती है, सांस में रुकावट लगती है, जो अनयूजुअल पोस्चर्स जैसे कि हर वक्त बैठे हुए या उल्टा ही सोते हैं, उन्हें ओएसए की प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ बच्चों को ओएसए के कारण दिन के टाइम ज़्यादा स्लीपीनेस या नींद आती है। कुछ बच्चे ज़्यादा हाइपर एक्टिव हो जाते हैं। कुछ बच्चों को लर्निंग डिसेबिलिटी और पुअर स्कूल परफॉर्मेंस भी हो सकती है।